नमस्कार एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो दोस्तों, ये देख सकते हो जो मेरे हाथ में है, ये है खांसी की दवाई और इसको काला बादशाह कहते हैं। ये बहुत ही दुर्लभ से मिलता, तो मेरी मम्मी जी ने दिया है ये दवाई। और इसे चुटकी भर लेके शहद में मिक्स करके, जो देसी शहद होते हैं उसमें मिक्स करके इसको सूखा लेना है। तो मैं एक बार पहले ट्राई करती हूँ और इससे क्या रिजल्ट मिलता है, नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका रिव्यू दूंगी। तो आप नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।